क्या तुमने कभी सोचा तार पे बैठे इन पक्षियों को करंट क्यों नहीं लगता? अगर मैं तुमसे कहूँ इन दोनों गिलासों में बराबर पानी भरा है और दोनों के बीच एक पाइप लगा है तो तुम्हें भी पता है कि ना पानी इधर जाएगा ना उधर, क्योंकि दोनों साइड का पानी बराबर है। जैसे ही किसी एक गिलास में पानी को बढ़ाऊंगा तो वह खुद ब खुद दूसरी साइड चला जाएगा बैलेंस करने के लिए, और इस तरह करंट चलता है। तुम सोचो कभी किसी इंसान को करंट कब लगता है? जब वह तार और जमीन दोनों के टच में होता है तब। तो अब इधर तार में तो भर भर के करंट है पर जमीन में नहीं है, तो करंट को रास्ता मिल जाता है ज्यादा वाली जगह से कम वाली जगह जाने का। पर पक्षी क्योंकि अपने दोनों पाँव तार पर ही टिका कर रखते हैं तो करंट को पता चल जाता है कि मुझे घूमकर तो वापस तार में ही आना है, तो मैं इतना घूम के क्यों जाऊँ, सीधा सीधा निकल लेता हूँ, क्योंकि करंट हमेशा आसान रास्ता चुनता है चलने के लिए।